Hello friends, and welcome to the lecture series of Brainy IAS of history. In my previous lectures, you have learned that we have studied about this ancient history. Now we are going to study about the medieval history. Ancient history, we have finished off our ancient history on the notes that Harsha and Pulakesin II, these were the two individuals of ancient history which were one of the most, you can say, promising or last Hindu rulers who consolidated India. उन्होंने इंडिया को कंसोलिडेट करने की कोशिश की थी. कंसोलिडेट करने का मतलब ये था, दे ट्राइड टू कीप इंडिया इंटैक्ट. बट आफ्टर द डिक्लाइन ऑफ दिस हर्षा एंड पुलकेसिन डायनेस्टीज, हमारा जो इंडिया था, इट वॉज डिस्ट्रीब्यूटेड इंटू स्मॉल स्मॉल प्रिंसिपैलिटीज एंड छोटी छोटी हमारी राजपूत किंगडम्स में हो गई थी. एंड फ्रॉम देयर वी स्टार्ट आर जर्नी टूवर्ड्स द मिडिवल इंडिया. वहाँ से हम मिडिवल इंडिया में एंटर करना शुरू करते हैं. Now, if I talk about this medieval India can be classified, or you can say this medieval India, well, part can be classified into two parts. The first part is early medieval, and second is the later. And this entire time range is, this early phase will range from the very basic, that is the Rajput kingdoms. Rajput kingdoms, and the second later part will include the Muslim invasions. Lim rule, which includes slave dynasty and Mughals. ये दो पार्ट्स में हमारा ये मुस्लिम रूल ये पार्ट हमारा डिवाइड होता है. अपार्ट फ्रॉम दिस स्लेव एंड मुगल्स, वी हैव अदर फर्दर फ्यू ऑल थिंग्स लाइक वी हैड बहामनी किंगडम, वी हैव विजयनगर एम्पायर. अपार्ट फ्रॉम बहामनी एंड विजयनगर एम्पायर, वी हैव मराठास इन द साउथ, इन द डेक्कन, और ये सारी चीज़ें हमारे पास आती हैं. बट इन राजपूत किंगडम्स, वी विल बी स्टडिंग दिस राजपूत किंगडम विद रिस्पेक्ट टू द थ्री आस्पेक्ट्स. फर्स्ट इट विल बी ऑफ नॉर्थ, देन इट विल बी ऑफ डेक्कन, एंड लास्ट में साउथ. जब कभी भी हम हिस्ट्री को पढ़ते हैं, वी ऑलवेज ट्राई टू क्लासीफाई दिस पार्ट, दिस हिस्टोरिकल पार्ट, इन टू थ्री पार्ट. फर्स्टली द नदर्न पार्ट, कि उस टाइम पे नॉर्थ में क्या हो रहा था, उस टाइम पे साउथ में क्या हो रहा था, एंड आफ्टर दैट इट इज वॉट हैपन्स इन द डेकन. तीनों को हम कंपेरेटिव स्टडी करते हैं. इन दिस माई लेक्चर ऑफ द दिस करंट लेक्चर विल बी डीलिंग विद द नॉर्थ पार्ट, दैट राजपूत किंगडम्स इन द नॉर्थ इंडिया. What happened to these kingdoms? What were these kingdoms? This is a bit, you can say, ये रट्टे वाला लेक्चर ज़्यादा है, rather than understanding the concepts. And for the mains point of view also, you need to just have a knowledge of these kind of kingdoms, so that if in the answer writings they talk about some kind of trend which has to be followed in the ancient history, like if they talk about the trend of the coins which is degraded further, then you have to, you need to know about the dynasties. Otherwise, you need not to know all the kings and their rulers and kingdoms and everything about this medieval history. So agar main isko start karta hoon, so I will be starting off my lecture with one concept, that is the tripartite struggle. The tripartite struggle means the struggle for Kannauj. Kannauj being the most fertile, it was most sought after area in the medieval India. पहले हमने देखा था कि मगध बहुत ज़्यादा आपका एक sought after एरिया था. मगध के पीछे लड़ाइयाँ हुई थी. लास्ट में मगध के अंदर आपकी किंगडम्स आना शुरू हुई. एंड द फर्स्ट किंगडम बींग द हरयंक डायनेस्टी, और उसके बाद हरयंक डायनेस्टी ने मगध को कंसोलिडेट करते हुए पूरे इंडिया के ऊपर, टिल मौर्याज, पूरे इंडिया के ऊपर उन्होंने कंट्रोल करने की कोशिश की थी. बट इन द मिडिवल फेज वी स्टार्ट ऑफ विद द कन्नौज, दैट कन्नौज इज द major part of conflict. So in case of Kannauj, three kingdoms fought vigorously for the control of the Kannauj. These three kingdoms were Pratiharas, Palas and Rashtrakutas. So Pratiharas, Palas and Rashtrakutas, ये तीनों कन्नौज के लिए लड़ना शुरू कर गई कि वी वांट कन्नौज.
और इसकी वजह से क्या हुआ कि ये दीज किंगडम्स फॉट फॉर लाइक मोर देन 150 इयर्स और राउंड अबाउट टू 200 इयर्स, और ये आपस में लड़ते रहे, और लास्ट में आते आते ये पूरी की पूरी किंगडम्स जो थी ये वीक होगी, और वीक होने के बाद व्हाट हैपन्ड वाज द मुस्लिम इन्वेडर्स केम एंड टुक द अपॉर्चुनिटी टू सीज द पावर इन इंडिया एंड दे केम टू इंडिया. इन दिस लेक्चर वी विल बी टॉकिंग अबाउट दीज टू प्राइमरीली, इन दोनों की हम बात करेंगे प्राइमरीली. राष्ट्रकूटाज आर द इज अ डायनेस्टी विच कम्स अंडर डेक्कन. राष्ट्रकूटा जो है वो डेक्कन के अंडर आएगी, वेयर एज इन नॉर्थ वी हैव ओनली टू, दैट इज अ प्रतिहाराज एंड पालास. सो इन प्रतिहाराज और पालास के ऊपर हम बात करेंगे. इफ आई ड्रॉ अ मैप अबाउट इंडिया व्हाट हैपेंड वाज देयर, इट वाज समथिंग लाइक दिस. इफ दिस इज द इंडिया, राष्ट्रकूटाज वर इन द डेक्कन, ये डेक्कन में जो थे ये राष्ट्रकूटाज थे. ओवर हेयर इन गुजरात एंड दिस एंटायर एरिया देवर प्रतिहाराज, वेयर एज ओवर हेयर इन दिस एरिया देवर पालास. ये तीन हमारे मेन फेज थे एंड देवर फाइटिंग फॉर वन थिंग, दैट वॉज द कन्नौज. तीनों ही कन्नौज के लिए लड़े थे. सो इन दिस पार्ट इट इज क्वाइट क्लियर that this is the northern part. So, we'll be talking about Pratiharas, we'll be talking about the Palas. Isme ek aur cheez which has to be memorized at any cost is, if I am talking about this Gujarat, agar yahan pe Gujarat hai, to Gujarat, dekho, if this is India, and if I am talking about this is Gujarat, and this is Pratiharas rule. So, this Pratiharas were also known as the Gurjara Pratiharas. Why they were known as the Gurjara Pratiharas? Because they were from the Gurjara tribe of Gujarat, and they were coined a term as a Gurjara Pratiharas. अब गुर्जरा प्रतिहाराज की सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है, यहां पे अभी तक मुस्लिम इन्वेजन इंडिया में, मुस्लिम्स वर नॉट एबल टू एंटर इंडिया इधर थ्रू एनी ऑफ द पासिस और एनी अदर वे, सिंध और मुल्तान किसी भी एरिया से वो इंडिया की तरफ एंटर नहीं कर पाए थे. अब अगर वो इंडिया की तरफ एंटर नहीं कर पाए थे, सो व्हाट वाज द रीजन, द रीजन वाज दिस प्रतिहारा वॉल. इस प्रतिहारा वॉल को वो क्रॉस नहीं कर पाए. वो वेट किस चीज की कर रहे थे, वो वेट सिर्फ एक चीज की कर रहे थे कि एज सून एज दिस प्रतिहाराज बिकम वीक दे विल बी इन्वेडिंग इंडिया, एंड दैट व्हाट वाज द एग्जैक्ट व्हाट एग्जैक्टली हैपेंड. As soon as these Pratiharas weakened, the Muslim invaders starting coming to India, first being the Muhammad bin Qasim. So Muhammad bin Qasim India at the age of 17, he destroyed this entire part. Dahir ko usne haraya and it laid the way to further invasions of India. To India ki further invasions ke liye Muhammad bin Qasim jo tha, wo enter kar gaya India mein. This was the first work of फर्स्ट यू कैन से इशू ऑफ दिस. सो प्रतिहाराज वर यू कैन से एज अ वॉल, ये एक दीवार थी जस्ट टू स्टॉप मुस्लिम इन्वेजन्स फ्रॉम दिस. दे डिफीटेड वेरियस मुस्लिम इन्वेजन्स एंड हेंस दे केप्ट इंडिया अवे फ्रॉम मुस्लिम इन्वेडर्स. बट दिस प्रतिहाराज दे हैड देयर ओन फाइट विद राष्ट्रकूटाज एंड पालास. राष्ट्रकूटाज एंड पालास के बीच में इनकी लड़ाई क्यों थी, फॉर कन्नौज, कि हमें कन्नौज चाहिए. So this was a major issue in the medieval India, that these Rajput kings always tried to capture small principalities, and for that they raged a war for like 200 years and so, and further they were defeated and they were so weak that further the foreign invaders came, and when the foreign invaders came they destroyed this entire dynasty. So this was the entire scenario of medieval India, early Rajput kingdoms. Now, I have talked about the Pratiharas. अगर मैं प्रतिहाराज की बात करता हूँ, so they were the Rajputs. They were Rajputs. तो अगर वो राजपूत थे, so what is the source of Rajput? According to the history, we can say Rajput had three sources. First is the mythical source, but religious source. Some say Rajputs were the descendants of Lord Ram. Some say it is of Krishna. Some say that they were evolved from Agni se wo evolve hue the. Kai kehte Ram ki descendant the, kai Krishna ki descendant, or some say that they were originated from Agni. After this Rama, Krishna and Agni issue, the second theory of this Rajputs was that Rajputs came to limelight from Rajputs were from the Kshatriya family.
जी ये राजपूत थे, ये क्षत्रिय फैमिली से थे, और क्षत्रिय फैमिली मतलब वॉरिंग क्लासेस, एंड थर्ड वॉज द देवर फॉरनर ग्रुप, फॉरनर रूलिंग ग्रुप्स. बट वी नीड नॉट टू गो इन डिटेल्स वेदर द सोर्सेज ऑफ दिस राजपूत, बट वी नीड टू नो दैट इधर दे कुड बी फ्रॉम द रामाकृष्णा और अग्नि और क्षत्रिय फैमिली और फ्रॉम द फॉरन रूलिंग ग्रुप्स. इन तीनों में से किसी में से भी राजपूत के हम कह सकते हैं कि वो आए होंगे. अपार्ट फ्रॉम इट, जैसे ही हमारा हर्षा एंड पुलकेसिन टू खत्म होता है, हमारा जितना भी ये इंडिया है, इंडिया वॉज डिवाइडेड इन टू राउंड अबाउट 36 किंगडम्स. 36 किंगडम्स में हमारा राजपूत एरिया पूरा का पूरा ये डिवाइड हो जाता है. अब ये 36 किंगडम्स में से भी हमें सारी के सारी किंगडम्स नहीं पढ़ने फॉर आर सिविल सर्विसेज. व्हाट वी रिक्वायर इज वी रिक्वायर सम ऑफ द किंगडम्स विच आर टू बी स्टडीड. द मेजर किंगडम विल बी द प्रतिहारास फर्स्ट. नाउ अगर मैं प्रतिहारास की मैं बात करता हूं, हारास, सो इंपॉर्टेंट रूलर्स ऑफ प्रतिहारास विल बी द नाग भटवान. The important ruler of this will be Nagbhatwan. Why Nagbhatwan is important? Because Nagbhatwan 725 ke aaspaas aaya tha, and he had a control over Kannauj. Kannauj finally usko mil gaya. Kannauj usko mil gaya. He again important thing was he defeated Arab invasion. Defeated Arab invasion. These two things were important. The another important ruler of Pratiharas was Vatsraj and Nag Bhat again. Ye do isme important the. After this, the important ruler was Mihir Bhoja. Mihir Bhoja is important because he consolidated the empire, entire empire. और वो जो पूरा का पूरा empire consolidate किया गया, he started from Kashmir to Narmada. कश्मीर से लेके नर्मदा तक, काठियावाड़ से लेके बिहार तक, this entire region was under Pratiharas as they have earlier captured Kannauj. So this Mihir Bhoja is important. Why? Because he captured this entire region. This is the first and foremost thing that has to be learned, that Mihir Bhoja was the one who consolidated further the empire. His further successors were Vik and Mahindrapala and Rajyapala were the last. Mahindrapala and Rajyapala. Rajyapala was the last individual who was there. And when Rajyapala was there, there were the attacks of Ghazni. गजनी अटैक हुए थे विच शेकन दिस एंटायर. गजनी ने जब अटैक किया था तो गजनी ने अटैक करने के बाद यहां पे पूरा का पूरा रीजन जो था वो शेकन हो गया, वीक हो गया, और वीक होने की वजह से ये पूरे के पूरे प्रतिहारास ये टूट के रह गए. ठीक है, सो मेन पार्ट वॉज द नाग भट वेन दिस एंटायर दिस फ्यू किंग्स विच आर टू बी मेमोराइज एंड दिस थिंग हैज टू बी मेमोराइज. गजनी वीकंड प्रतिहारा, जो गजनी था उसने वीक किया था प्रतिहारास को. सो कीप दिस थिंग इन योर माइंड. आफ्टर प्रतिहारास, व्हेन प्रतिहारास एंडेड, रूल एंडेड, आफ्टर प्रतिहारास देयर वर फ्यू फ्यूडेटरीज व्हिच वर देयर विद रिस्पेक्ट टू द प्रतिहारास. दोज फ्यूडेटरीज वर लाइक फर्स्ट, अगर मैं इसको ऐसे लिखूं, प्रतिहारास, पहली चीज प्रतिहारास, प्रतिहारास के फ्यूडेटरीज थे जिन्होंने अपनी इंडिपेंडेंस सीख की. दे सीख द इंडिपेंडेंस फ्रॉम द प्रतिहारास एंड दे मेड देयर ओन डायनेस्टीज. सो इट विल बी पालास, देन आफ्टर पालास इट विल बी राठौर्स, देन तोमर्स, then Chandelas, then Chauhans, Parmars, and two more, that is Sena and Solanki. ये पूरी की पूरी principalities में important principalities है, which were you can say offshoots of Pratiharas.
Palas, no doubt, we cannot consider them the offshoots of Pratiharas, but to some extent, they were the offshoots of Pratiharas. Now, एक और चीज इसको याद रखने का तरीका, better make them on the maps. Maps पे इसको draw कर लीजिएगा. For example, if this is the map of India, अगर ये इंडिया का मैप है तो इस इंडिया के मैप पे यू कैन प्लॉट देम अकॉर्डिंगली द पालास पालास वर इन द कंप्लीट ईस्टर्न साइड हियर इट विल बी पालास सो पालास बंगाल बंगाल में पालास थे द राठौर्स राठौर्स वर इन द कन्नौज कन्नौज दिस इज इफ इट इज नॉट कन्नौज कन्नौज विल बी समवेयर हियर राठौर्स तोमर्स तोमर्स एंड चंदेलास तोमर्स एंड चंदेलास वर ऑफ दिल्ली सॉरी तोमर्स वर ऑफ दिल्ली सो दिल्ली विल बी समवेयर हियर DELH दिल्ली तोमर्स And apart from Tomars, Delhi is also a seat to Chauhans. Delhi Chauhan. So, Tomars, Chandelas were there in Bundelkhand. Bundelkhand mein, Bundelkhand mein, they were Chandelas. ठीक है आफ्टर चंदेलास चौहान्स नेक्स्ट वी हैव परमार्स परमार्स जो थे दे वर इन द मालवा रीजन परमार इन द मालवा रीजन एंड परमार्स के बाद सिसोदियास थे परमार्स के बाद सिसोदियास थे दी सिसोदियास वर हैविंग दिस सेंटर्स समवेयर इन मेवाड़ तो मेवाड़ का जो एरिया था वो सिसोदियास के पास था ये कुछ हमारे पास प्रिंसिपैलिटीज थी ये हमारे पास कुछ लोग थे ठीक है नाउ अबाउट दिस सेनाज एंड सोलंकीज जब प्रतिहारास खत्म हुए तो सोलंकी वहां पे आ गए इन गुजरात एंड सेना जब पालास खत्म हुए तो दे गेव वे टू सेनाज इन द बंगाल सो वी हैड क्लास फ्रेंड्स बट व्हाट द सिनेरियो ऑन द ईस्टर्न साइड वी हैव पालास यहां पे पालास है यहां पे प्रतिहारास है बुंदेलखंड वाली साइड चंदेलास है दिल्ली में तोमर्स और ये तोमर्स एंड चौहान्स इन कन्नौज वी हैव राठौर्स कन्नौज राठौर्स दिस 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 एंड फ्रॉम हियर इन मालवा रीजन वी हैव परमार्स एंड इन राजस्थान रीजन वी हैव सिसोदियास सो ये कुछ हमारे पास नॉर्थ इंडिया के किंगडम्स अभी जाके हमारे पास बने So now to start with, I will be starting off with the Palas, the first dynasty, Palas. So first thing which has to be memorized is the Palas were the feudatories of Pratiharas. जो Pratiharas थे, उनके feudatories ही Palas थे. But some textbooks also deviate from this thought and they say that the Palas were not actually a feudatories. There was anarchy in Bengal. So anarchy means they were not confident enough कि who should be a king. So They elected one king, the name of the king was Gopala. Gopala was elected as a king by the people and he was an efficient ruler. So founder of this Pala dynasty was the Gopala. After Gopala, the important part is Dharmapala. Why Dharmapala is important? Yaad rakhiyega, dharm yaad rakhiyega, dharm. ठीक है अगर आपको धर्म याद रहेगा देन यू कैन फर्दर मेमोराइज इट इन केस ऑफ धर्मपाला धर्मपाला फर्स्ट थिंग इज ही डिफीटेड प्रतिहारास फर्स्ट थिंग इज ही डिफीटेड प्रतिहारास सेकेंड थिंग विच हैज टू बी टेकन केयर ऑफ इज ही एस्टेब्लिश्ड विक्रमशिला यूनिवर्सिटी शिला यूनिवर्सिटी विच इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड ही रिपेयर्ड नालंदा
यूनियन, तो विक्रमशिला यूनिवर्सिटी रिपेयर्ड नालंदा यूनिवर्सिटी, दीज टू थिंग्स आर इम्पॉर्टेंट विद रिस्पेक्ट टू द धर्मपाला ऑफ द गोपाला धर्मपाला. एंड देन वी हैव देवपाल. देवपाल वॉज ऑल्सो रूलर, गुड रूलर. देवपाल के कंटेक्स्ट में हम ये कह सकते हैं कि ही केप्ट दिस पाला किंगडम और पाला पार्ट अंडर वन, यू कैन से इंटैक्ट. सो देवपाल इज इम्पॉर्टेंट. आफ्टर देवपाला ऑल द इंडिविजुअल्स वर नॉट दैट मच स्ट्रांग एंड दे वीकन द एम्पायर. एंड आफ्टर देवपाला वी हैव महीपाल विच फर्दर कंसोलिडेटेड द एम्पायर एंड ही वॉज अ वेरी स्ट्रांग रूलर महीपाल. एंड महीपाल के बाद आया आपका गोविंद पाल. गोविंद पाल. सो गोविंद पाल के बाद दे गिव वे टू द फर्दर स्मॉल स्मॉल प्रिंसिपैलिटीज और ये तकरीबन नेपाल तक ये टच कर रहे थे एंड ईस्टर्न साइड पर इनका ज़्यादा फोकस रहा. एंड वन मोर थिंग दैट नालंदा एंड विक्रमशिला यूनिवर्सिटी वाई दिस वर दिस देयर बिकॉज ऑन द ईस्टर्न साइड देयर वॉज स्प्रेड ऑफ बुद्धिज्म. सो दीज किंग्स पैटर्नाइज्ड बुद्धिज्म समवेयर. तो ये बुद्धिज्म को पैटर्नाइज करने की कोशिश कर रहे थे. दैट्स वाई दे हैड द टिल्ट और यू कैन से दे हैड देयर, यू कैन से देयर फोकस टूवर्ड्स द ईस्टर्न साइड और यू कैन से देवर इन द ईस्टर्न साइड. दैट्स वाई दे फोकस्ड ऑन बुद्धिज्म. सो ये जितने भी थे दीज वर द पालास. सो पालास वॉज द फर्स्ट वन वी हैव कवर्ड पालास. नेक्स्ट इज राठौर्स. सो राठौर्स वर इन द कन्नौज. राठौर्स वर इन कन्नौज. तो राठौर जो थे ये कन्नौज में थे. एंड वाई दीज राठौर्स आर इम्पॉर्टेंट. राठौर्स वर इम्पॉर्टेंट वाई बिकॉज आफ्टर दिस द ट्रिपार्टाइट स्ट्रगल राठौर सेड दैट दे विल बी हैविंग और दे सीक द इंडिपेंडेंस ऑफ कन्नौज एंड दे रूल ओवर देयर. एंड द इम्पॉर्टेंट रूलर ऑफ राठौर्स वॉज जयचंद. जयचंद एंड दिस जयचंद वॉज डिफीटेड बाय गौरी. गौरी इन बैटल ऑफ चंद्रवर. सो गौरी डिफीटेड जयचंद इन द बैटल ऑफ चंद्रवर. तो बैटल ऑफ चंद्रवर विच हैपन आफ्टर द बैटल ऑफ तरई इन द ईयर 1194. सो फॉर दैट पर्पज द राठौर्स आर इम्पॉर्टेंट. सो सेकेंड इज राठौर्स. तोमर्स. नाउ नेक्स्ट कम्स अबाउट द तोमर्स. नाउ अगर मैं तोमर्स की मैं बात करता हूँ, तोमर्स वर बेसिकली वर द इंडिविजुअल्स हू वर इन दिल्ली. दे दीज वर नोन फॉर द फाउंडर्स. दे वर ऑल्सो नोन एज द फाउंडर्स ऑफ दिल्ली. सो तोमर्स वर द फाउंडर ऑफ द दिल्ली एंड इन 1043 तोमर्स इन 1043 महीपाल तोमर. महीपाल तोमर. महीपाल तोमर फर्दर कैप्चर्ड फ्यू सिटीज एंड दोज फ्यू सिटीज वर द लाइक फर्स्ट सिटी विच दे कैप्चर्ड वॉज थानेश्वर. नॉट फर्स्ट सिटी बट द सिटीज दे कैप्चर वॉज द थानेश्वर, नगर कोट विच इज इन हिमाचल एंड हांसी. इन सिटीज को इन्होंने कैप्चर किया एंड तोमर्स वर इम्पॉर्टेंट फॉर दैट रीजन. सो वी हैड तोमर्स. Tomars of Delhi. Next we have Chandelas. The Chandelas jo the, Chandelas were the in Bundelkhand. To Bundelkhand mein jo Chandelas the, they seek their independence in the 9th century. Chandelas ne apni independence 9th century mein seek ki. 9th century mein their important ruler, their chief was यशोवर्मन. यशोवर्मन वॉज देयर चीफ एंड फर्दर देयर कैपिटल वॉज महोबा. महोबा वॉज देयर कैपिटल. एंड आर्किटेक्चरली दे क्रिएटेड टू इम्पॉर्टेंट थिंग्स. वन वॉज द कलिंजर फोर्ट. वन वॉज कलिंजर फोर्ट. फोर्ट एंड सेकेंड वॉज कांदरिया महादेव. कांदरिया महादेव टेम्पल. दीज टू थिंग्स आर इम्पॉर्टेंट ऑफ द चंदेलाज. एंड अपार्ट फ्रॉम दिट वी ऑल्सो नो दैट देर वॉज परमल किंग. परमल किंग हु वॉज डिफीटेड बाय एबक.
सो एक चीज आपको समझ आ जानी चाहिए अभी तक कि वी आर टॉकिंग अबाउट राजपूत किंगडम्स वेयर एज वी एट द सेम टाइम वी आर हैविंग द इन्वेजन्स फ्रॉम द फॉरन लाइक आयबक कुतुबुद्दीन ऐबक जो गौरी का फॉलोअर था गजनी विच केम बिफोर द गौरी तो ये फॉरन इन्वेडर्स इंडिया में आना अब शुरू हो गए थे क्यों शुरू हुए थे क्योंकि ये सारे ही आपस में लड़ते जा रहे थे सो परमल वॉज द लास्ट किंग एंड ही एंडेड दिस चंदेलास नाउ चंदेलास एंड टूमर्स आर ऑल्सो ओवर नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट दैट इज द चौहान्स नाउ चौहान द चौहान्स वर द इंडिविजुअल्स हु कैप्चर्ड दिस अजमेर एंड ऑल फ्रॉम दिस Tomars and Delhi from sorry they captured Delhi from Tomars and Chauhan the Chauhans were the individuals who always who captured this Delhi from Tomars and Ajmer from the principalities of Tomars itself, the जो तोमर के ही आगे इनके थे परमार्स कन्नौज परमार्स इनसे इन्होंने अपने चंदेलाज ने अपनी प्रॉपर्टी ली अपनी किंगडम्स ली एंड फेमस रूलर ऑफ दिस चंदेलाज वर पृथ्वीराज चौहान इनमें सबसे फेमस रूलर था चौहान इसका एंड पृथ्वीराज चौहान अकॉर्डिंग टू सम व्यूज और अगर आप नाटक वगैरह देखते हैं देन इन देयर इन दैट कंटेक्स्ट वी कैन से कि जयचंद की एक बेटी थी बेटी और सिस्टर हुज नेम वाज संयोगिता को स्वयंवर से पृथ्वीराज चौहान उठा के लेके आया था विच लेड टू द एनिमोसिटी बिटवीन पृथ्वीराज चौहान एंड जयचंद और पृथ्वीराज चौहान के बीच में एनिमोसिटी हो गई थी और जयचंद डिड नॉट लाइक पृथ्वीराज चौहान हेंस ही गेव इनविटेशन टू गौरी टू कम टू इंडिया एंड अटैक पृथ्वीराज चौहान इन दिल्ली गौरी केम टू इंडिया एंड अटैक पृथ्वीराज चौहान एंड पृथ्वीराज चौहान को अटैक करने किया उसने इन 1191 AD ही अटैक इन द बैटल ऑफ तराई Battle of Tarai, first Battle of Tarai. In this, Muhammad Ghori was defeated. And this would be the one of the major, or you can say the biggest mistake of Prithviraj Chauhan, that he left Ghori in the first Battle of Tarai. Ghori went back, and after that, in the year 1192, he again came back with a greater force and preparation in the second Battle of Tarai. जो सेकेंड बैटल ऑफ तराई हुई इन सेकेंड बैटल ऑफ तराई दिस गौरी डिफीटेड पृथ्वीराज चौहान एंड ही कैप्टिवेटेड हिम एंड ही टुक हिम टू हिज ओन प्लेस और वहाँ पे उसको मार दिया गया कुछ ये भी बुक्स ये भी कहती हैं कि ही वॉज इवन जिसको हम कहते हैं शब्द भेदी बाण कि उसका एक पोइट था द पोइट ऑफ दिस पृथ्वीराज चौहान वॉज चंद बरदाई एट द वेन गौरी वॉज सिटिंग ओवर देयर देन चंद बरदाई सेड दैट कि आई वॉन्ट टू सी द एफिशिएंसी ऑफ योर बो एंड एरो सो काइंडली शूट अ एरो सो चंद बरदाई गेव हिम एन आइडिया दैट चार बांस 24 गज उंगल अष्ट प्रमाण ऐते पे है सुल्तान मत झुको है चौहान सो आफ्टर दिस कैलकुलेशन दिस पृथ्वीराज चौहान शॉट एन एरो एंड इट स्टक द गौरीज आई विच लेड टू द डेथ ऑफ गौरी But these are the texts, we don't know exactly what happened over there, but according to the NCRTs, we can be sure that this Gauri killed Prithviraj Chauhan. And when Gauri killed Prithviraj Chauhan, after that, we don't know whether the death of Gauri was due to an accident or something. So in 1192, Battle of Tarai, second Battle of Tarai, whereas in the year 1194, he further moved towards Jayachand, Gauri. और उसने जयचंद को भी हरा दिया इन द बैटल ऑफ चंदवर सो इन 1194 बैटल ऑफ चंदवर के अंदर इसने उसको हरा दिया गया सो विद दिस चौहान्स आल्सो कम टू एंड आफ्टर चौहान्स वी हैव परमार्स
परमार्स जो थे देवर ऑफ द मालवा रीजन. तो परमार्स का मालवा रीजन के अंदर जो थे इसको अगर हम देखें तो इंपॉर्टेंट रीजन इंपॉर्टेंट इंडिविजुअल वॉज राजा भोज जिसको हम कहते हैं. वी आर डिस्कसिंग अबाउट परमारा. सो राजा भोज इज द इंपॉर्टेंट रूलर of this part. And why it is important? Because he consolidated his empire. He made a lake in the Bhopal, and according to some historians, the Bhopal naam bhi jo pada hai, it is with respect to the Bhoj or Bho. So Bhopal, Raja Bhoj was of Parmars of Malwa, and these were destroyed or these were put to end by the Khaljis. So Khaljis ne inka end kiya tha. खलजीज ने इनका एंड किया था इन डायनेस्टीज का. सो वी हैव स्टडीड अबाउट पाला प्रतिहारास. प्रतिहारास हमारा एक स्टॉपेज था. इसकी फ्यूडिटीज निकली पालास, राठौर, तोमर्स, चंदेलास, चौहानस एंड परमारास. इनके अंदर जो इंपॉर्टेंट रूलर्स थे थोड़े बहुत वी हैव डिस्कस्ड इट, एंड दिस आर मोर देन सफिशियंट दैट यू नीड टू नो अबाउट इट. अपार्ट फ्रॉम इट वी हैव टू डिस्कस वन मोर थिंग, दैट इज द नेचर ऑफ दिस राजपूत. सो इसके बाद अगर हम अगली एक चीज देखेंगे द नेचर ऑफ राजपूत वॉज इट ऑलवेज ट्राई टू कंपार्टमेंटलाइज द सोसाइटी. कंपार्टमेंटलाइज द सोसाइटी मीन्स ड्यूरिंग द मिडिल सेंचुरीज वी केम अक्रॉस वन मोर थिंग, दैट इज इफ एन इंडिविजुअल इज अ गुड फाइटर बट ही डज नॉट बिलोंग टू द क्षत्रिय फैमिली ही विल नेवर फाइट. So every work of the society was so compartmentalized that any individual who is born in a particular caste will always try to work in that particular caste rather than he can cross the barriers of the casteism. So the nature of the Rajput kingdoms was somewhere compartmentalized. Second, the warring nature. These Rajputs always tried to start a war amongst themselves rather than realizing that the bigger threat was moving around. So these always try to have a conflict with each other, and those conflicts weakened them, hence they were easily put to end by foreign invaders. Third thing is about the religion. The people of this area, or you can say this phase, the Rajput kingdoms, they were staunch Hinduism, they were Hindus basically, but they also patronized Buddhism and Jainism. So it was not like this that they only patronized Hinduism, but they also patronized Buddhism and Jainism. So it was entirely a region where every religion was given a due respect. So apart from the religion, if we talk about the government over there in the Rajput kingdom was feudatory in nature. Now what is this feudatory in nature? Feudatory means the jagirs were given, and those jagirs were handled by jagirdars. Ye jagirdar the jo in jagirs ko handle karte the, and further these jagirs were controlled by the king. And on the context of language, art and architecture and literature, we can see in context of language, in the eastern side there were palas, so Bengali was developed. In this part, in the Maharashtra part, the Marathi was, you can say, was well developed. And in Gujarat, being a Pratihara state, Gurjara Pratihara state, the Gujarati was also developed. So, language also developed during this phase. Now, coming to the most important part, that is the literature. इस दौरान में लिटरेरी की हमारी कुछ और बातें हुई थी. लिटरेरी की जो हमारी इसमें बातें हुई थी, so we need to know about those, or we need to memorize those. Individuals, those who worked for the literary. The first one being Kalhana. Kalhana wrote Raj Tarangini. Second individual was Somdev and Jayadev. थर्ड सोमदेव. ये दो इंडिविजुअल थे. जयदेव वॉज हैविंग गीता गोविंदम. सोमदेव वॉज हैविंग कथा सरिता सागर. कथा सरिता सागर. फोर्थ वन वॉज भास्कराचार्य.
ही रोट द बुक सिद्धांता शिरोमणि. So these were the four, five. There was one more individual, Chand Bardai, who wrote Prithvi Raj Raso. So a little details about this. Raj Tarangini is a book written by Kalhana, and this Raj Tarangini is also known as the River of Kings. Just memorize these things. River of Kings. Gita Govindam is a book which is a kind of a song of Cowherd. Cowherd. Katha Sarita Sagar is also known as Ocean of Tales. And Siddhanta Shiromani is the book related to astronomy. And Prithviraj Raso is a biography of Prithviraj Chauhan. So these are the few literary works which are to be memorized with respect to the Rajput kingdoms of north. And if I talk about this architectural point of view, so Khajuraho temple, the first. Second will be the Sun temple at Konark. And third will be Dilwara at Abu Hills. And fourth will be Lingraj temple at Bhuvaneshwar. These are the four few things which are to be memorized: Khajuraho, Sun temple, Dilwara temple, and Lingraj temple at Bhuvaneshwar. And books: Kalhana, Jayadeva, Somdeva, Bhaskaracharya, and Chandbardai. So friends, this was with respect to the early medieval period, and in this early medieval period we have discussed about the north part. In the next lecture I shall be covering Deccan and the south part. Till then friends, keep studying, keep working hard. Thank you very much.